पार्वती के रूम से रात को आवाज आ रही थी, जैसे किसी के साथ वो शारीरिक संबंध बना रही होगी। पार्वती के घरवाले रात को उसके कमरे से आवाज सुनते हैं तो तुरंत कमरे की तरफ दरवाजे की ओर भागते हैं। जैसे ही दरवाजा खोलते हैं तो उनकी आंखों में एक भयंकर नज़ारा दिख जाता है। दोस्तों, वीडियो शुरू होने से पहले मेरा आपसे निवेदन है कि अगर आप पहली बार वीडियो में आए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और अपनी राय कमेंट बॉक्स में ज़रूर दें, एक लाइक ज़रूर करें। ये घटना उत्तर प्रदेश के छोटे से गांव की है। जून 2024 के उत्तर प्रदेश के छोटे से गांव में ऐसी घटना घटती है जिससे पूरा गांव सुन्न पड़ जाता है। आइए जानते हैं इस पूरी घटना को। पार्वती नाम की लड़की नीरज नाम के लड़के से प्यार करती है। पार्वती एक दिन रात को अपने प्रेमी को घर बुला लेती है। रात को जब उसका प्रेमी उससे मिलने आता है तो रात को 1 बजे वह दोनों शारीरिक संबंध बनाते हैं। दोस्तों, शारीरिक संबंध बनाने लगते हैं और दोनों की शारीरिक संबंध बनाने की जो आवाज़ है वो रूम के बाहर तक जा रही होती है। रूम से आवाज़ आने के बाद घर वाले रूम की तरफ जाते हैं और देखते हैं उनकी आंखें खुली की खुली रह जाती। पार्वती किसी और मर्द के साथ शारीरिक संबंध बनाती है और घर वाले गुस्सा करते हैं। वह तुरंत लड़ने लगते हैं और उस लड़के से लड़ाई लड़ने लगते हैं। दोस्तों, जो पंचायत होती है 2 से 3 घंटे चलती है। बहस होती है। बहस होने के बाद नतीजा ये निकलता है कि दोनों की आपस में शादी करा दी जाएगी। दोस्तों, शादी होना एक अच्छी बात है। ज़्यादातर ऐसे केस में लड़के वाले तो एक दूसरे को मार ही डालते हैं। ज़्यादातर ऐसे केस होते हैं कि लड़के को मार ही डालते हैं। अब दोस्तों, जो लड़का होता है, पंचायत की बातों को मद्देनजर रखते हुए लड़के से ये कहा जाता है कि तू इस लड़की से शादी करेगा, और दोनों परिवार की बातों को मद्देनजर रखते हुए रजामंदी से दोनों की शादी करा दी जाती है। सब लोग, दोनों परिवार शादी के लिए राजी हो जाते हैं। दोस्तों, दोनों की शादी हो जाती है। दोस्तों, शादी तो उनके रजामंदी से हो जाती है, लेकिन जो नीरज नाम का लड़का रहता है जिससे पार्वती की शादी होती है, वह पार्वती को शादी करने के बाद अपने घर लेकर नहीं जाता है। फिर लड़की के ससुराल वाले लड़के से फ़ोन करते हैं और कहते हैं, नीरज, तुम्हारी शादी हो चुकी है और तुम लड़की को लेके क्यों नहीं जा रहे हो? अपने घर इसको लेके जाओ। लेकिन नीरज नहीं आता है। तो नीरज अपनी तरफ से जवाब देता है कि अभी मेरा 2 महीने तक पार्वती को लेकर नहीं जा सकता, क्योंकि मेरे घर में कुछ काम चल रहा है। मैं इसी के जो माँ बाप होते हैं वो सुन्न पड़ जाते हैं, शॉक्ड हो जाते हैं। आखिर ऐसी क्या मजबूरी है नीरज की जो पार्वती को लेकर नहीं जाना चाहता है? दोस्तों, पार्वती एक डिसीजन लेती है। वह किसी को बगैर बताए, किसी को नहीं बताती और नीरज के घर चली जाती है। और वहां जाकर जब वो नज़ारा देखती है तो वो भी शॉक्ड हो जाती है। ऑलरेडी जो नीरज होता है दोस्तों, वो अपने साथ एक महिला को रखता है, मतलब उसके साथ एक महिला शुरू से ही रहती है। यह नज़ारा देखते हुए काफ़ी ज़्यादा नीरज से लड़ाई होती है। पार्वती नीरज से लड़ाई करने लगती है और तुमने मुझसे शादी क्यों की? तुमने मुझे धोखे में क्यों रखा और तुमने मुझे धोखा क्यों दिया? शादी का इतना बड़ा ड्रामा तुमने मेरे साथ क्यों किया? दोस्तों, लड़ाई झगड़ा इतना बढ़ जाता है कि बात पंचायत तक फिर पहुंच जाती है और फिर पंचायत में फैसला होता है कि अब नीरज और पार्वती दोनों साथ ही रहेंगे। उनको साथ ही रहना पड़ेगा, क्योंकि वो पहले भी आपत्तिजनक स्थिति में पकड़े गए थे। लेकिन अब बात यहाँ तक आती है कि नीरज के साथ जो पहली महिला है वह कहाँ जाएगी? जो पहले से नीरज के साथ रह रही। पंचायत में फिर से फैसला किया जाता है कि दोनों महिलाएं नीरज के साथ ही रहेंगी। दोनों महिलाएं नीरज के साथ रहती हैं तो उसके साथ ही रहेंगी। आज वो महिलाएं, दोनों महिलाएं नीरज के साथ रह रही हैं आज भी। दोस्तों, ये सच्ची घटना है। इस सच्ची घटना से आपको ये सीखने को मिलता है कि सामने वाला जो व्यक्ति है उसके दिल और दिमाग में क्या चल रहा है, यह आप समझ नहीं सकते, जान नहीं सकते। दोस्तों, इस वीडियो को अगर कोई महिला देखती है, कोई फीमेल देखती है, तो मेरा उससे निवेदन है कि किसी भी मेल लड़के या पुरुष की बातों में ना आए, उससे प्यार जल्दी से ना कर बैठे। उसको बहुत ज़्यादा सावधानी रहने की ज़रूरत है। देखिए, आपको एक दूसरे की हर मिनट की खबर लेनी चाहिए और खबर रखनी भी चाहिए। यह आपका हक बनता है, ताकि आपको पता चल सके कि कौन सा व्यक्ति, कौन सी महिला और किधर गलती कर रहा है। क्योंकि दोस्तों, ये मैं इसलिए बोल रहा हूँ, सामने वाला आपको कब धोखा देकर चला जाए कुछ नहीं कहा जा सकता। इस कहानी से भी यही सीखने को मिलता है कि किसी भी व्यक्ति को अपना दिल नहीं देना चाहिए, बल्कि
उससे सतर्क रहना चाहिए। ये सच्ची घटना है दोस्तों। अगर इस वीडियो को कोई लड़की देख रही है तो आपको इस वीडियो से बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। अगर सीखने को कुछ मिलता है तो प्लीज़ कमेंट करें। इन घटनाओं को सुनाने का मकसद किसी के दिल को ठेस पहुंचाना बिल्कुल भी नहीं है, बल्कि आपको सतर्क रहना है, सावधान रहना है और अपने बारे में सोचना है। बिल्कुल भी गलत कदम ना उठाएं। कहानी अच्छी लगी हो तो हमारे चैनल को अभी सब्सक्राइब करें, लाइक करें और अपनी राय कमेंट बॉक्स में ज़रूर दें, ताकि मेरा हौसला बुलंद हो और मैं अगली वीडियो में आपका नाम ले सकूं। आपका नाम लेऊंगा अगर आपका कमेंट आएगा तो। ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट करें दोस्तों। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। मैं हूं आपका दोस्त दीपू।